السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو تمام عالموں کا رب ہے. پچھلی مرتبہ طب نبوی پروگرام میں ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی طریقے, خاص کر جو ایکسٹرنل ٹریٹمنٹس ہیں جس کے اندر حجامہ لگوانا ہے اور ریشم کے لباس سے جو کھجلی اور جوں پڑنے کی بیماریوں میں جو فائدہ مند ہے, اس کے سلسلے سے اپنی گفتگو کیے تھے. آج اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مہندی کے تعلق سے جو طب نبوی میں ذکر ہے, اس کے تعلق سے ایک حدیث آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. ابن ماجہ کی حدیث ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کبھی درد سر ہوتا تو اپنے سر پر مہندی کا لیپ لگاتے, یعنی مہندی کا پلاسٹر لگاتے, اور فرماتے کہ یہ درد سر کے لیے اللہ کے حکم سے نافع یعنی فائدہ مند ہے. مہندی کا اگر آپ مزاج دیکھا جائے تو یہ سرد و تر ہے, اور ظاہر سی بات ہے جو سر میں درد ہوتا ہے اس کا مزاج گرم و خشک ہے. کبھی بھی اگر آپ دیکھا جائے مزاج کو دیکھ کے علاج کرنا یہ بہتر ہے. اسی طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کھجور کے تعلق سے اور تربوز کے تعلق سے فرمایا کہ کھجور کے ساتھ تربوز کھاؤ, کیونکہ کھجور کی گرمی تربوز کی سردی مٹاتی ہے اور تربوز کی سردی کھجور کی گرمی توڑتی ہے. تو مہندی کا استعمال اگر درد سر پہ کیا جائے تو درد سر میں یہ بہت نافع ہے. اسی طرح سے جنگ احد میں جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خون بہنا شروع ہوا جسم سے, تو اس وقت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوڑ کے پانی لا کے جسم میں پانی ڈالتے ہیں تو خون بہنا اور بڑھ جاتا ہے. جب وہ دیکھتے ہیں کہ خون رکنے کی جگہ زیادہ بہہ رہا ہے تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا, اس وقت کی جو چٹائی, آج بھی جو چٹائی بنتی ہے وہ گون کی ہوتی ہے, اس کے اندر ایک خاصیت ہے کہ وہ کوگلنٹ کام کرتا ہے, یعنی خون کو منجمد کرتا ہے بہت جلدی. تو لا کے لگاتے ہیں جس سے خون بہنا رک جاتا ہے. اسی طرح سے اگر آپ ایکسٹرنل ٹریٹمنٹ کی بات کریں, ایک مرتبہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو زخم ہو گیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے انگلی پہ تھوک لگایا, سلیوا لگایا, اور مٹی کو لگا کے اس زخم کی جگہ پہ لگا دی, اور اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اللہ نے اس مٹی کے اندر شفا رکھی ہے. آج ایک مٹ تھراپی کے نام سے نیچرل میڈیسنس میں بہت زیادہ فائدہ مند ثابت ہو رہی ہے. جو ایکسٹرنل ٹریٹمنٹ, جو ایکسٹرنل ڈیزیزز ہیں جیسے ایکزیما ہے, سوریاسس ہے, اگر کھجلی وغیرہ ہوتی ہے, تو وہ مٹ کو یعنی وہ مٹی کو پانی میں ملا کے اس کو لگاتے ہیں جس سے بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے. اسی طرح سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے مٹی کے اندر بھی کئی شفا رکھی ہے, تو مٹ تھراپی کا ذکر بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے ہمیں بتا چکے ہیں. یہ سارے جو ٹریٹمنٹ ہیں وہ ایکسٹرنل ٹریٹمنٹ ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو انٹرنل دوائیں کھانے کے لیے بولا ہے, اس کے تعلق سے کچھ میں آپ کے سامنے پیش کرنا ضروری سمجھتا ہوں. مثال کے طور پر ایک ہوتی ہے دوائے غذائی, یعنی وہ دوا جو غذا کے طور پر استعمال ہوتی ہے, اور ایک ہوتی ہے جو غذائے دوائی, ایسی غذا جس کا جب ہم استعمال کرتے ہیں تو وہ دوا کے طور پر یوز ہوتی ہے. جو دوائے غذائی ہے تقریباً اس کے اندر 30 پودوں کا نام آتا ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کیا ہے. اسی طرح جو غذائے دوائی ہے وہ 25 ہیں, انہیں 25 ہے, اور جو خوشبودار دوائیں ہیں وہ تقریباً 13 ہیں, انہیں 13. ٹوٹل ملا کے طب نبوی کے اندر 68 ہربس اور منرل کا استعمال یا ذکر کیا ہے. یہ کچھ نام ہیں جو آپ کے سامنے میں پڑھنا چاہتا ہوں تاکہ آپ کو مکمل وہ دوائے غذائی کا اور غذائے دوائی کے جو اجزاء ہیں, جو نام ہیں,
वो आपके सामने पढ़ता हूं ताकि आपको एक आइडिया फॉर्म हो जाए। जैसा कलौंजी है, कथ, पीलू, सना, नील, कासनी, हलीम, घीगवार, मेथी, मस्तगी, अनम, मरवा, वरस, दरामेरा, अजमूत, कल्फा, इंद्राइन, कबर, देदार, छाऊ, राई, सवा, समाक, समरा, नरगिस, असफार, रंगू और सादान, जखूम, शुब्रुम। ये 30 ऐसे तिब्बे नबवी के अंदर बताई हुई गजाएं हैं जो दवा के तौर पर इस्तेमाल होती है, और तिब्बे नबवी के अंदर कई फलों का जिक्र किया है, जैसे खजूर, जैतून, अंगूर, अनार, अंजीर, बिही, उतरच, बेर, तरबूज, खीरा, लौकी, बैगन, चुकंदर, कुंभी, अदरक, प्याज, लहसुन, गंदना, जो गेहूं, चावल, जवार, मसूर, शहद, सिरका, शराब। शराब के माने विनेगर को कहते हैं, ये वो शराब नहीं है जो लोग शराब पीते हैं। तो तकरीबन इसके अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फल हैं, और इसी तरह शहद है, ये अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो ये खुद भी दवा के तौर पर इस्तेमाल हो जाती है। और ऐसे खुशबूदार दवाएं हैं वो 13 हैं, मुरमक्की, लोबान, कैसर, इसको ज़ाफ़रान कहते हैं, इसगर, बच, कपूर, इसको काफूर कहते हैं, मेहंदी, हनूत, करमला, हेशा, बाउत, तुलसी, मुश्क और अंबर। यानी मैं आपको एक ओवरऑल तकरीबन 68 हर्ब्स मिनरल्स का जिक्र किया है जो तिब्बे नबूवी के अंदर यूज़ किए हैं। अब मैं आपको एक एक के ताल्लुक से जितना हो सके डिटेल से मैं एक्सप्लेनेशन करना चाहता हूँ। मिसाल के तौर पर शहद के ताल्लुक से अगर मैं ना बताऊँ या कलौंजी के ताल्लुक से ना बताऊँ तो समझो कि तिब्बे नबूवी का एक चैप्टर कम्प्लीट नहीं होगा। खजूर के ताल्लुक से और शहद के ताल्लुक से, जैतून के ताल्लुक से काफ़ी हद तक हदीसें मौजूद हैं, मगर मैं वो हदीसों में एक या दो हदीस आपके सामने पेश करके कुछ साइंटिफिक रिसर्च आपके सामने पेश करना चाहता हूँ। अल्लाह सुबहाना व ताला ने सूरह नहल में आयत नंबर 69 में फरमाया, इन मक्खियों के शिकम से एक शराब यानी पीने वाली चीज़ जिसका रंग मुख्तलिफ होता है निकलती है, जिसमें शिफा है लोगों के लिए। और एक हदीस जो वाकया है बहुत ज़्यादा फेमस है, बहुत ज़्यादा उसको सुना है, कि एक मर्तबा एक शख्स ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आके अपने भाई के पेट में दर्द की शिकायत की थी। तो एक जगह बताया गया कि उसको कब्ज हो गया था और एक जगह बताया गया है कि उसको दस्त हो रहे थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको कहा कि इसको जाके शहद का इस्तेमाल कराओ। तो उस शख्स ने अपने भाई को शहद का इस्तेमाल किया। पहला दिन इस्तेमाल किया, फ़ायदा नहीं हुआ। दूसरा दिन इस्तेमाल किया, फ़ायदा नहीं हुआ। तीसरा दिन इस्तेमाल किया, फ़ायदा नहीं हुआ। और वो फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आके बताया, या अल्लाह के रसूल, मैंने अपने भाई को शहद दिया मगर उसमें शिफा नहीं हुई, उससे बढ़कर उसमें पेट का दर्द बढ़ गया। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तेरे भाई का पेट झूठा हो सकता है बट अल्लाह की बात झूठी नहीं हो सकती। उसके बाद चौथे दिन वो शख्स आके कहा, या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे भाई को इफाखा हो गया, यानी मेरे भाई को जो कॉन्स्टिपेशन था, जो कब्ज था, उससे राहत मिल गई। तो शहद के बहुत से फायदे हैं, कुछ साइंटिफिक फायदे मैं आपके सामने रखना बेहतर समझता हूँ। 1937 के अंदर तकरीबन ये साबित किया है कि शहद के इस्तेमाल से 17 डिफरेंट डिसीजेस, जो माइक्रो बैक्टीरियास हैं या माइक्रोबीस हैं, इससे शिफा मिलती है। यानी तकरीबन 17 ऐसे इन्फेक्शन हैं जो रोज़ाना शहद इस्तेमाल करने से उन इन्फेक्शन से बच जाते हैं। 1944 की रिसर्च में साबित हुआ है कि शहद बेस्ट एंटीबायोटिक का काम करता है, यानी इन्फेक्शन को मारने का काम करता है। इसी तरह 1956 की रिपोर्ट में एक रिसर्च में बताया गया है कि हनी यानी शहद बेस्ट जर्म्स को किल करने वाली दवा है। 1958 की रिसर्च में बताया गया है कि लाइट हनी हैव द बेस्ट एंटीबायोटिक, यानी इसके अंदर जरासीम को मारने की बहुत सी खूबियाँ मौजूद हैं।
1960 के अंदर बताया गया है कि अननोन सब्सटेंस यानी शहद के अंदर एक कुछ ऐसे अननोन सब्सटेंस हैं जो जिस्म के जरासीम को मारती है। 1970 के अंदर एक रिसर्च में बताया गया कि बेहतरीन अगर कोई चीज़ जख्मों को हील कर सकती है तो वो शहद है। 1970 के अंदर तकरीबन 149 अलग अलग पेशेंट्स को जमा किया जिसको UTI यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन हुआ करता था, जिसके अंदर तकरीबन मोर देन 1 लाख माइक्रोबीस पर क्यूबिक होते थे। ऐसे मरीजों को सेलेक्ट किया गया जिसको हाई लेवल का यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन था, और ये दोनों को दो ग्रुप में डिवाइड किया गया जिसको हम क्लिनिकल ट्रायल कहते हैं, और एक ग्रुप को जो सबसे ज़्यादा और बहुत ही पावरफुल एंटीबायोटिक जिसको जेंटामाइजिन कहते हैं वो दिया गया, और एक ग्रुप को सिर्फ और सिर्फ शहद पिलाया गया। और तकरीबन रिसर्च से ये साबित हुआ कि जो ग्रुप को शहद का इस्तेमाल किया है उसमें बहुत ज़्यादा शिफा मिली बनिस्बत हाईली एंटीबायोटिक जेंटामाइजिन से। तो अल्लाह सुबहाना व ताला ने कुरान में और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में शहद के ताल्लुक से बता के हमें खुद कई बीमारियों से बचने का तरीका बताया है। इसी तरह से अगर आप देखा जाए खजूर के ताल्लुक से, हमारे पास खजूर का इस्तेमाल खासकर रमज़ान में हम करते हैं, इफ्तार तक काफ़ी हद तक हम कमज़ोर हो जाते हैं, असर की नमाज को भी बड़ी मुश्किल से जाते हैं, मगर एक खजूर जैसे ही हम इफ्तार में खाते हैं तो पूरे दिन की एनर्जी एक या दो खजूर के अंदर वापस आ जाती है, क्योंकि खजूर के अंदर अल्लाह सुबहाना व ताला ने बहुत ज़्यादा शिफा रखी है और बहुत ज़्यादा एनर्जी रखी है। मिसाल के तौर पर कुछ हदीसें आपके सामने पेश करता हूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सुबह नहार मुँह खजूरें जिसको तमर कहते हैं खाया करो कि ऐसा करने से पेट के कीड़े मर जाते हैं। इसी तरह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पकी हुई ताज़ा खजूर से रोज़ा इफ्तार फरमाते थे, अगर वो ना होती तो पानी से इफ्तार करते थे। इस तरह से बहुत से हदीसें हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया इस अजीम अजवा खजूर में हर बीमारी से शिफा है, निहार मुँह खाने से ये जहरों का तिरयाक है, तिरयाक के माने जहरों को तोड़ता है। साइंटिफिकली अगर आप देखा जाए खजूर के ताल्लुक से, खजूर में बहुत ज़्यादा फ्रेक्टोस और ग्लूकोस मौजूद होता है जिसकी वजह से इंस्टेंट एनर्जी यानी एनर्जी बहुत फास्ट तरीके से मिलती है। इसके अंदर लो फैट होता है, लो फैट होने की वजह से वेट लॉस में और बॉडी को स्लिम बॉडी जिसको हम कहते हैं पतला रखने में मेंटेन करने में ये फ़ायदेमंद है। इसके अंदर बड़ी मकदार में आयन होता है, यानी मिसाल के तौर पर एनीमिया जिसको कहते हैं जिसमें हीमोग्लोबिन की कमी होती है, अगर खजूर का इस्तेमाल लगातार किया जाए तो हीमोग्लोबिन उससे इंक्रीज हो जाता है। इसी तरह से बड़ी मकदार में मैग्नीशियम मौजूद होता है जिसकी वजह से इम्यूनिटी पावर बढ़ती है और ये कैंसर के सेल को मारने में फ़ायदेमंद है। अमेरिका के एक रिसर्च से साबित ये हुआ कि अगर तुम्हारे अंदर इम्यूनिटी पावर अच्छी खासी बढ़ गई है, अगर लगातार आप उसको तसल्ली और अच्छी ग़िज़ाएँ देंगे, अगर उसके अंदर हिम्मत आ जाती है तो ख़ुद उसके अंदर ऐसे सेल्स पैदा होते हैं जो कैंसर को मारती है। अगर किसी के अंदर क़ुव्वत मनाअत जिसको इम्यूनिटी पावर कहते हैं वो अच्छे अंदाज से है या बड़ी मकदार में है या काफ़ी हद तक वो सेहतमंद है तो समझो कि कई इन्फेक्शन से वो बच सकता है। खजूर के इस्तेमाल करने से ये इम्यूनिटी पावर को बढ़ाता है। खजूरों का जूस के इस्तेमाल करना ये जिन लोगों को लो शुगर हो जाता है उनके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। इसके अंदर विटामिन ए रहने की वजह से आँखों की रोशनी बढ़ाने में ये फ़ायदेमंद है। विटामिन बी रहने की वजह से ड्राई लिप्स में और ड्राई स्किन में ये बहुत ही ज़्यादा फायदा करता है। इसके अंदर विटामिन B1 और विटामिन B12 रहने की वजह से जितने भी अमराज मैदे के और आंतों के हैं उसमें ये फ़ायदा करता है। खजूर के अंदर
कैल्शियम की और पोटेशियम की रिच फूड रहने से ये कई बीमारियों के अंदर मुनाफा देता है। इसी तरह से जो औरतें बच्चों को दूध पिलाती हैं, ऐसे वक्त में खजूर के इस्तेमाल करने से उनके दूध का जो प्रोडक्शन है वो काफ़ी हद तक इजाफा हो जाता है। खजूर के अंदर अगर आप देखा जाए तो तकरीबन 65-80% ग्लूकोस और फ्रुक्टोस मौजूद होता है। फास्फोरस, आयरन, प्रोटीन, पोटाशियम, फैट, विटामिन्स, फाइबर, ये सारी चीज़ें बड़ी मकदार में पाई जाती हैं। खजूर के इस्तेमाल करने से खून साफ होता है, भूख लगती है, लिवर के लिए मुनाफा है। अगर जिस्म में सूजन है तो खजूर के इस्तेमाल से ये जाता रहता है। इसी तरह से जैतून है, कलौंजी है और बहुत से बीमारियों का इलाज इन फलों से हो जाता है। मैं इस तिब्बे नबवी के अंदर कुछ बातें कह के अपनी बात को ख़त्म करूंगा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चाहे वो जिस्मानी अमराज हो चाहे वो रूहानी अमराज हो इसका बाखदा तौर पर इलाज भी बताया है और बचने के तरीके भी बताए हैं। जैसा रूहानी अमराज के कुछ मैं मिसाल देता हूँ। मिसाल के तौर पर जादू होना, यानी अगर किसी ने जादू किया उसका तोड़ भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है। समझो कि एक सहाबी को जादू हुआ तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका भी इलाज बताया। खुद जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जादू हुआ तो भी कुल औज़ु बिलफलक और कुल औज़ु बिन्नास पढ़ के जो है उसका इलाज का तरीक़ा बताया। इसी तरह जादू का हो, रूहानी अमराज का प्रिवेंशन और क्योर ये भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है। और ऐसे डिसीज़ जो नॉन इन्फेक्शन हैं, मिसाल के तौर पर हसद है, गुस्सा है, नफ़रत है, ये ऐसी चीज़ें हैं जो रूहानी अमराज में मुब्तला कर देती हैं। मिसाल के तौर पर हसद एक ऐसी चीज़ है जिसका अजाब दुनिया में भी मिलेगा और आखिरत में भी मिलेगा। साइंटिफिक प्रूफ ये कहती है कि जो शख्स हसद करता है उसके सेल्स खुद उसको मारना शुरू करते हैं जिससे आटियो इम्यून डिसीजेस फॉर्म होते हैं। आटियो इम्यून डिसीजेस किसको कहते हैं कि हमारी बॉडी के अंदर ऐसे सेल्स पैदा होते हैं जो खुद के सेल्स को मारना शुरू कर देते हैं। इसी तरह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे पास जिस्मानी अमराज में जो बालों की वजह से फैलने हुए बीमारी हैं जैसा ज़ेरे नाफ है और जिसको हम बगल के बाल कहते हैं, यूरोप के अंदर जो कंट्री है, यूरोप कंट्री के अंदर उनको लाइफ स्टाइल नहीं पता कि कैसा लाइफ जीना है। इसी वजह से माशाल्लाह यूरोप के बहुत से लोग बड़ी मकदार में इस्लाम कबूल कर रहे हैं, क्योंकि जब उनको इस्लाम का नक्शा, जो लाइफ स्टाइल उनके सामने रखते हैं तो वो काफ़ी हद तक मुतासिर होते हैं। मगर एक वक्त तक यूरोप के लोगों को जो बगल के बाल हैं और ज़ेरे नाफ हैं जिसको प्यूबिक हेयर्स कहते हैं उसका काटने का रिवाज ही नहीं था। यानी वो लोग ये सोचते हैं कि शायद ये सब ज़रूरी नहीं है, सिर्फ सर के बाल काटेंगे तो काफ़ी हो जाएगा। तो उनके अंदर जो प्यूबिक हेयर्स नहीं काटने की वजह से वो जगह पे पस फॉर्म होके अल्सर्स होके ऊंड होता था और एक किस्म का एक इन्फेक्शन है जिसको ई कोली इन्फेक्शन कहते हैं, जिसकी वजह से कई बीमारियां में मुब्तला करते हैं, जैसा कैंसर ऑफ पेनिस, यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन डिसीजेस, बेड वेटिंग, इन्हें रात में पेशाब का हो जाना। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तिब्बे नबवी के अंदर हमें जिस्मानी अमराज का, रूहानी अमराज का, सिर्फ अमराज का नहीं बल्कि अमराज से बचने का तरीक़ा भी बताया है। इस प्रोग्राम से हम बस सारे नाज़रीन को ये मैसेज देना चाहते हैं, जब हमारे पास तिब्बे नबवी मौजूद है जो मुकम्मल कंप्लीट सिस्टम ऑफ ट्रीटमेंट है, तो क्यों हम बड़ी बड़ी बीमारियों में मुब्तला हो रहे हैं। कई हॉस्पिटल्स हैं जो बन रहे हैं, कम से कम 50 साल में हज़ारों हॉस्पिटल, मल्टी स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल बनने के बावजूद मर्ज की मकदार में भी कमी नहीं आई, ना ही मरीजों की मकदार में कमी आई। और इसमें बड़ी मकदार में जो मुब्तला होते हैं वो हमारे मुसलमान मुब्तला होते हैं। हमारे मुसलमानों को ख़ासकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई तिब्बे नबवी के बारे में ना नॉलेज है, ना नॉलेज हासिल करना चाहते हैं। अगर नॉलेज भी है तो उस पर बहुत ही कम लोग हैं जो अमल करते हैं।
तो इस प्रोग्राम के जरिए से हम बस आपको ये मैसेज पहुंचाना चाहते हैं कि हर घर में तिब्बे नबवी की किताबें पढ़ी जाएं और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो भी दवाओं का फलों का जिक्र किया है इसको प्रैक्टिकल तौर पर इस्तेमाल करें। तब तक के लिए हम आपसे इजाज़त लेते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।